Yesterday we had discussed about two countries, how there was ethnic composition and how they had suffered from various problems. Again, in the case of Belgium, there was ethnic problem because of, you know, the conflict between Dutch speaking and French speaking people, right? How, why this conflict came? Because in all over Belgium, there were 59% Dutch speaking and 40% French speaking. And in Brussels, there were 80% French speaking and 20% Dutch speaking. So this was the conflict. What type of government should be made in Belgium, isn't it? So this was ethnic problem. And the case of Sri Lanka, we had seen, you know, Sinhala community. There was community government. Understand? Sinhala community was dominant in Sri Lanka. And they had started majoritarianism. Isn't it? Means the system of government in which majority community rule without caring minority. Okay? Means they did not care about minority's interest, their needs. They suppressed their, you know, minority sections. That's why this became a conflict in Sri Lanka. Isn't it? And the Sinhala government, they had made Sinhalese as, you know, official language in 1956 by passing an act, isn't it? This was also a matter of conflict for Tamils, isn't it? Indian Tamils and Sri Lankan Tamils, they were totally ignored, isn't it? They were totally exploited because they could not get job in government services, they could not get, you know, admission of their wards in, you know, good quality education schools, isn't it? And they were, you know, deprived of various government facilities. Actually, they were compelled to live in outskirt area. And they were socially excluded. Because society ne exclude kar diya. That's why there was a problem in Sri Lanka. So these problems were there because there was absence of power sharing. Agree? Ye problem kyun thi? Kyunki wahan pe power sharing thi hi nahi. Agree? So this is a major question, how Belgium accommodated. Belgium ne apni vyavastha kaise ki, kaise usne apna accommodation kiya. Agree? So we will study accommodation of Belgium. Accommodation of Belgium. What did they do? The people of Belgium, right? Means they had, you know, made a constitution, they passed a bill, right? And you can say in that portion, we can say that Belgium was, it has amended its constitution 4 times. Okay? बेल्जियम ने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में 4 times अमेंडमेंट किया. वाई? बिकॉज ऑफ दिस एथनिक प्रॉब्लम. फर्स्ट अमेंडमेंट वॉज दैट वेन सेंट्रल गवर्नमेंट वॉज इलेक्टेड देन देयर शुड बी इक्वल रिप्रेजेंटेशन ऑफ डच स्पीकिंग एंड फ्रेंच स्पीकिंग पीपल. ठीक है, इस समय यह अमेंडमेंट किया गया कि जो है डच स्पीकिंग एंड फ्रेंच स्पीकिंग पीपल दे शुड बी इन इक्वल रेशियो 50-50. ठीक है, अगर 250 की असेंबली है तो देयर शुड बी 125 फ्रेंच स्पीकिंग एंड 125 योर डच स्पीकिंग पीपल. मिनिस्टर्स शुड बी देयर. अंडरस्टैंड? मींस देयर शुड नॉट बी 124 फ्रेंच और 126 यू नो डच. दिस वाज रिजेक्टेड अर्लियर, दिस थिंग वाज हैपनिंग. ठीक है, दिस अमेंडमेंट वाज देयर इन सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ ब्रसेल्स. ठीक है, in second amendment in Brussels, the, you know, community means you can say regional government was formed. ठीक है, and this thing was also accepted there. Brussels के लिए एक amendment करना पड़ा. ठीक है, उसके बाद community government for all over, you know, connected where there were Dutch majority or where there were French majority, there was a regional government. जो हमारा वैलोनिया रीजन, फ्लेमिश रीजन, ठीक है, इन सारे रीजन्स में क्या है, एक कम्युनिटी गवर्नमेंट बनी. ठीक है, तो ये एक आपका थर्ड अमेंडमेंट हुआ. ठीक है, एंड फोर्थ अमेंडमेंट वाज
you can say that the powers, they should be equally distributed and no government is subordinate to other government. ठीक है, ये नहीं कि कम्युनिटी गवर्नमेंट आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के सबऑर्डिनेट है कि जी हुजूरी करेगा उनकी जा करके, ठीक है, या स्टेट गवर्नमेंट इज सबऑर्डिनेट ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट, नो, ऑल गवर्नमेंट एट इट्स पोजिशन दे वर इंडिपेंडेंट. ओके, सिमिलरली इन श्रीलंका सच टाइप ऑफ एकोमोडेशन टू प्लेस आफ्टर प्रॉब्लम ऑफ तमिल एलम्स, जो तमिल एलम की प्रॉब्लम हुई थी, ठीक है, मैंने यस्टरडे आई हैव डिस्कस्ड अबाउट दैट, है कि नहीं. तो इन श्रीलंका दे ऑल्सो एकोमोडेटेड फेडरल सिस्टम, वहाँ भी आप सेंट्रल यूनिट है, ठीक है, फिर स्टेट यूनिट्स है एंड वहाँ भी कम्युनिटी गवर्नमेंट्स आर देयर, अंडरस्टैंड. सो दिस टाइप ऑफ एकोमोडेशन टू प्लेस बिकॉज दे वर नॉट नोइंग द प्रिंसिपल ऑफ पावर शेयरिंग. उन्हें लगा कि भाई पावर शेयरिंग होनी चाहिए, है कि नहीं, पावर शुड बी डिवाइडेड इन वेरियस ऑर्गन्स, है कि नहीं. तो दिस वॉज एक्सपीरियंस्ड आफ्टर दे फेस्ड सो मेनी कॉन्फ्लिक्ट्स. मेनी कंट्रीज व्हेन दे एक्सपीरियंस सच कॉन्फ्लिक्ट देन दे गॉट सम इनोवेटिव आइडिया दैट देयर शुड बी अ पावर शेयरिंग, इजंट इट. सो दिस वॉज द केस ऑफ बेल्जियम एंड मेनी अदर कंट्रीज हु अकोमोडेटेड देमसेल्व्स by reducing social conflict, means social conflict is reduced by power sharing, again there is always reduction of, you can say, various types of conflict if power is shared properly in different organs, again. Similarly, I have already told that second thing is that power sharing is the very spirit of democracy, isn't it. Means if we remove power sharing from democracy, then democracy will become scattered. ठीक है, केवल एक हड्डियों का कंकाल रह जाएगा, scattered. ठीक है, when power sharing comes, then we have got sense. ठीक है, all our body organs means like all country, ठीक है, they will experience and social conflicts, possibility of social conflict, they will totally reduce. Okay. Now we will try to understand various other things. Okay, here you have got European Union Parliament in Belgium. आपके बुक में एक पिक्चर बना हुआ है, ठीक है. So you have also studied various types of other problems. ठीक है, एक कंट्री यहाँ पे है, इसका नाम क्या है, हाँ, इसने एक स्टोरी दी है लेबनान की, लेबनान लीडर्स वेर देयर वाज सिविल वॉर. ठीक है, इन लेबनान वहाँ कैसे एकोमोडेशन हुआ. ठीक है, लेबनान एकोमोडेशन टू प्लेस बाय डिफरेंट मैनर. ठीक है, वहाँ पे एक आदमी था, ठीक है, हिज नेम वाज खलील. ठीक है, तो उसके यहाँ पे क्या था, सम बेसिक रूल्स ऑफ पावर शेयरिंग अमंग डिफरेंट कम्युनिटीज. ठीक है, तो कंट्रीज प्रेसिडेंट मस्ट बिलोंग टू मैरोनाइट सेक्ट. वहाँ का प्रेसिडेंट दूसरे कम्युनिटी से था, प्राइम मिनिस्टर फ्रॉम अनदर कम्युनिटी, चीफ मिनिस्टर फ्रॉम अनदर कम्युनिटी. ठीक है, एंड अदर मिनिस्टर्स फ्रॉम डिफरेंट कम्युनिटीज, राइट, एंड ओनली ऑफ दैट कम्युनिटी पीपल कैन बिकम चीफ मिनिस्टर इन लेबनान और प्रेसिडेंट ऑफ लेबनान और प्राइम मिनिस्टर ऑफ लेबनान. तो खलील के साथ क्या डायलेमा था कि ही बिलोंग टू लोअर ब्रैकेट ऑफ कम्युनिटी. ठीक है, तो अब प्रेसिडेंट कैसे बनेगा, दिस वॉज अ मेजर क्वेश्चन. वहाँ एकोमोडेशन क्या हुआ, कम्युनिटी के बेस पे हुआ लेबनान में. तो अब एक कॉमन आदमी अगर सोचे कि हम प्रेसिडेंट बन जाए हमारी कंट्री में, हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं जो कि पहले चाय बेचते थे, अगर वो चाहते कि हम प्राइम मिनिस्टर बन जाते लेबनान में, तो नहीं बन सकते थे. क्यों, क्योंकि वहाँ उस कम्युनिटी को अलाउड ही नहीं था प्रेसिडेंट बनना. तो लेबनान का एकोमोडेशन ये था. ठीक है, तो एवरी कंट्रीज दे हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ एकोमोडेशन ऑफ पावर शेयरिंग. Understand? Now we will discuss how power sharing is done and how power is distributed among various governments. So we will study forms of power sharing. Okay? First part is forms of power sharing. Right? Means power is
shared among different organs of the body. ठीक है, फर्स्ट फॉर्म ऑफ पावर सेविंग क्या होगा, पावर शुड बी शेयर्ड अमंग डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट, डिफरेंट ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट, राइट। दिस इज ऑल्सो नोन एज हॉरिजेंटल पावर शेयर, क्लियर। कैन एनीबडी टेल व्हाट आर द ऑर्गन्स ऑफ गवर्नमेंट हॉरिजेंटली, यू हैव स्टडीड इन लोअर क्लासेस 9-6, एग्रीड। इफ दीज ऑर्गन्स आर लेजिस्लेटिव, horizontal distribution of power in which power of government is shared in legislative, executive and judiciary. Clear? The question is, what is legislative for your knowledge? Agree? You should try to know who are legislative. Agree? So the bracket of legislative is MP. Okay? MLA, MLC, right? Member of वो क्या कह सकते हैं, क्या बोलते हैं, लोकल गवर्नमेंट मेंबर्स, लोकल गवर्नमेंट मेंबर्स, यानी जो हमारे म्यूनिसिपैलिटी प्रधान, ठीक है, ये सब लेजिस्लेटिव के पार्ट, अंडरस्टैंड। तो ये सारे लोगों को हमने पावर दिया है, ठीक है, एमपी, एमएलए, एमएलसी, मतलब आपके मेंबर्स, नगर पालिका के भी मेंबर्स, ठीक है, इन सबको थोड़ी थोड़ी पावर हमारी डिवाइड हुई है लोकल गवर्नमेंट का। अभी अगले चैप्टर में हम पढ़ेंगे फेडरलिज्म को डिटेल, ठीक है। तो अभी हम लोग केवल अपने इंफॉर्मेशन के लिए देख लेते हैं कि हमारे जो एमपीज जो गवर्नमेंट हैं, जैसे एमपी तो बहुत सारे इलेक्ट होके जाते हैं, हर कोई तो गवर्नमेंट में आ चुका है, लेकिन वो अपोजिशन में भी कुछ लोग चले जाएंगे, कुछ लोग इंडिपेंडेंट रहते हैं, लेकिन तो दोज एमपीज हु आर इन गवर्नमेंट या दोज एमएलए एमएलए हु आर इन स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, एंड दोज एमएलसीज आर इन सर्विस, ठीक है, और जो हमारे लोकल गवर्नमेंट्स है अभी अपना टेन्योर पूरा दिख रहा है, तो गवर्नमेंट पावर दे कैन एंजॉय, इजंट इट, दे एंजॉय गवर्नमेंट पावर एंड दे परफॉर्म डेवलपमेंट एक्टिविटीज, दे मेक्स लॉ एंड ऑर्डर, ठीक है, दे ऑल्सो स्टार्ट, यू नो, दे कैन पास बिल, दे कैन मेक वेलफेयर प्रोग्राम्स, है कि नहीं, दे कैन ऑल्सो स्टार्ट, यू नो, और इम्प्लीमेंट गवर्नमेंट पॉलिसी, है कि नहीं, दे आर गिवन पावर, है कि नहीं। अगर हम इनको पावर नहीं देंगे तो हमारे यहाँ से जो भी वट एवर वन एवर अ पर्सन कम इन आवर असेंबली, वट विल हैपन इफ ही इज नॉट गिवन पावर, देन नो बडी विल फॉलो हिज ऑर्डर्स, है कि नहीं। जब पावर होगा तभी तो उनकी ऑर्डर फॉलो होंगे, नहीं तो कोई इनको कुछ समझेगा ही नहीं, है ना, कोई एक्शन भी नहीं होगा, कोई वर्क नहीं होगा, इसलिए गवर्नमेंट की पावर साफ ही इतने पार्ट्स में डिवाइड होगी, ठीक है, ये सारे सेगमेंट्स दे विल यूज। अब इसका यूज करना और मिस यूज करना इनके हाथ में है कि नहीं, अब ये इंडिपेंडेंट है कि यूज करें या मिस यूज करें, है कि नहीं, अब इनके माइंड पे डिपेंड करता है वो कैसे हैं, ठीक है। देन हियर कम्स एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव्स और IAS, IPS, IFS, IPS, ओके, और एडमिनिस्ट्रेटिव पार्ट्स, डिफेंस के जितने भी पार्ट्स हैं, ठीक है, फिर हमारे पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन, ठीक है, IPS भी जिसको कहते हैं, मैंने आज ऑलरेडी लिया है, ठीक है, एंड ऑल गवर्नमेंट वेस्टेड ऑफिसर्स, ठीक है, जितने भी गवर्नमेंट के वेस्टेड ऑफिसर्स हैं, प्लस सेकेंड क्लास ऑफिसर्स, राइट, एक्सेट्रा, एंड ऑल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज, इवन चपरासी गवर्नमेंट में आ गए, ठीक है, वो हमारे एग्जीक्यूटिव का पार्ट है, ठीक है, एंड ही इज एंटाइटल्ड टू यूज गवर्नमेंट पावर,
ठीक है, वो उस पावर को यूज़ करेगा और इसके तहत जो भी आपके गवर्नमेंट पॉलिसीज इज इम्प्लीमेंटेड बाई एग्जीक्यूटिव्स, ठीक है, इफेक्टिवली, है ना, इनका काम क्या है, देयर शुड बी इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन ऑफ गवर्नमेंट्स पॉलिसी, एग्जिस्टिंग गवर्नमेंट पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करना और टाइमली पूरा करना टारगेट बेस पे, ठीक है, जिसको जो वर्क मिला है जिस डिपार्टमेंट से, ठीक है, इफ दे कंप्लीट्स दैट वन देन वी विल से दैट दिस इज द मींस दे हैव यू नो यूज गवर्नमेंट पावर, नहीं तो इनमें से बहुत लोग मिस यूज भी करते हैं, आपने बहुत सारे स्कैम्स लेंगे, बहुत सारे केसेस लेंगे, दे आर मिस यूजिंग, इजंट इट। तो ये था आपका पार्ट एग्जीक्यूटिव का, देन इट कम्स जुडिशरी, जुडिशरी एवरीबडी नो, हमारा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, राइट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट जज, है ना, हाई कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट, ऑल जजेस, ठीक है, एंड वेरियस पीपल हु आर अपॉइंटेड बाई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, दे आर पार्ट ऑफ जुडिशरी, ठीक है, दे विल गिव जजमेंट, है ना, दे विल गिव जजमेंट, दे विल सॉल्व दी सोशल प्रॉब्लम्स बाई गिविंग जजमेंट, है कि नहीं, तो जब जज साहब को पावर रहेगा तभी तो जजमेंट दे पाएंगे, है कि नहीं, तो गवर्नमेंट हैज़ गिवन पावर टू ऑल दीज सेक्शंस, ठीक है। अब ये जो हमारे तीनों सेक्शंस हैं, देयर इज अ सिस्टम ऑफ चेक्स एंड बैलेंस, यही पे क्या है, सिस्टम ऑफ चेक्स एंड बैलेंस, क्लियर, सिस्टम ऑफ चेक्स एंड बैलेंस मीन्स ईच ऑर्गन कैन चेक द एक्टिविटी ऑफ ईच मेंबर ऑर्गन, मीन्स आपका लेजिस्लेटिव कैन चेक द एक्टिविटी ऑफ एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी, ठीक है, इफ दे आर यू नो दे हैव डन यू नो स्कैम करप्शन और एनी टाइप ऑफ एक्टिविटी एनी क्राइम देन लेजिस्लेटिव विल चेक इट, ठीक है, एंड मीन्स लेजिस्लेटिव विल गिव मीन्स दे विल यूज देयर पावर एंड ट्राई टू हैंडल देयर प्रॉब्लम्स, ठीक है, इफ एग्जीक्यूटिव्स आर यू नो दे हैव डन एनी क्राइम दे हैव कमिटेड एनी क्राइम देन जुडिशरी कैन चेक, अगर लेजिस्लेटिव कोई गलती करता है, जैसे हमारे MP MLA, ठीक है, कोई करप्शन करते हैं, ठीक है, गवर्नमेंट का पैसा खा जाते हैं, है ना, जैसे हमारे बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, तो हमारी जुडिशरी बैठी है, ठीक है, तुरंत सुप्रीम कोर्ट जो है तुरंत जो है एकदम ऑर्डर दे देगा गवर्नमेंट ने ऐसा क्यों किया, लेजिस्लेटिव ने ऐसा काम किया, पूरी गवर्नमेंट ने ऐसा नहीं किया, वो लेजिस्लेचर को जो है ऑर्डर दे रहे हैं, ठीक है, लेजिस्लेचर हमारे जो लोकसभा और राज्यसभा में बैठे है कि नहीं, केवल लोकसभा और राज्यसभा में बैठे लोग गवर्नमेंट नहीं है, गवर्नमेंट भी ये तीनों लोग मिल गए है कि नहीं, तो अगर ये फॉल्ट कर रहा है तो हम कहते हैं कि हमारा ये ऑर्गन जो है पूरी तरह से स्पॉइल हो गया है, वी हैव टू इम्प्रूव इट, है कि नहीं, तो उसको तुरंत रिज़ाइन करना पड़ेगा उस मिनिस्टर को, है कि नहीं, उसके ऊपर केस चलेगा, अगर केस आइडेंटिफाई हो गया, केस आपका प्रूव हो गया, उसको पनिशमेंट भी मिलेगा, इजंट इट, एंड यू हैव सीन मेनी केसेस इन प्रीवियस, इफ यू ट्राई टू रीड न्यूज़पेपर्स, है ना, इफ़ यू ट्राई टू सी न्यूज, इफ यू सी न्यूज़पेपर हेडिंग्स, यू विल गेट वेरियस टाइप्स ऑफ स्कैम्स, वेरियस टाइप्स ऑफ करप्ट एक्टिविटीज दैट हैज बीन डन बाय मेनी पीपल्स, है कि नहीं, सबसे फेमस तो लालू प्रसाद थे, है कि नहीं, उन्होंने लेजिस्लेचर बिहार के लेजिस्लेचर को नया करप्ट किया, है ना, आज वो पनिशमेंट में है कि नहीं, ऐसे बहुत सारे केसेस आप न्यूज़पेपर्स पढ़िए, इंटरनेट पर जाइए, ठीक है, यू विल गेट मेनी टाइप्स ऑफ थिंग्स दैट आर डन बाय दिस पीपल, है कि नहीं, इसी तरह से हमारी जुडिशरी भी है, ठीक है, जुडिशरी इज इंडिपेंडेंट बॉडी, ठीक है, और इसके जितने भी जजेस हैं उन्होंने भी बहुत अच्छे अच्छे डिसीजंस लिए, लेकिन इनमें भी बहुत सारे डिसीजंस कॉन्ट्रोवर्सियल हो सकते हैं, है कि नहीं, हो सकता है जज ही जो है क्या कहते हैं किसी क्राइम में जो है उसने ले लिया रिश्वत वगैरह, है कि नहीं, और उसने रॉन्ग डिसीजन ले लिया, इससे हमारी डेमोक्रेसी को थ्रेट मिला, है कि नहीं, चैलेंज फेस हुआ,
तो जुडिशरी को भी जो है क्या कहते हैं हम उसके जज को भी क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं, है कि नहीं? कैसे हटा सकते हैं जज को? इसके लिए लोकसभा एंड राज्यसभा प्लस स्टेट जितनी भी असेंबलीज हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स, ठीक है, ये सारे मिल करके अगर 2/3 मेजॉरिटी के लेकर के उनके अगेंस्ट अगर वोट करते हैं तब हम इस जज को हटा सकते हैं। जैसे प्रेसिडेंट को हटाते हैं वैसे जज को भी हटाते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है दैट वी विल स्टडी इन नेक्स्ट चैप्टर, ठीक है। तो ये हमारा क्या हुआ, पहला फॉर्म्स ऑफ पावर शेयरिंग, दैट पावर शुड बी शेयर्ड अमंग डिफरेंट ऑर्गन्स, ठीक है, दैट इज बाई डूइंग हॉरिजेंटल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर शेयरिंग, ठीक है। हॉरिजेंटली हम लोग पावर शेयरिंग को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। इसके बाद आता है वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर शेयरिंग, जो थोड़ा हॉरिजेंटल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर शेयरिंग है, ठीक है। सो वी हैव गॉट अनदर टॉपिक दैट इट हैज टोल्ड दैट वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर शेयरिंग, दैट इज अमंग गवर्नमेंट्स एट डिफरेंट लेवल ऑफ इंडिया, ठीक है। पावर इज शेयर्ड अमंग गवर्नमेंट एट डिफरेंट लेवल, ठीक है, एट डिफरेंट लेवल, दैट इज इसी को हम क्या कहेंगे, वर्टिकल डिवीजन ऑफ पावर शेयरिंग, ठीक है। इसमें क्या होता है, फर्स्ट लेवल इज सेंट्रल यूनिट, ठीक है, सेंट्रल यूनिट दैट इज यूनियन गवर्नमेंट, ठीक है, यूनियन गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट भी कहते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है, राइट। सेकेंड वन इज स्टेट यूनियन, राइट, इट इज कॉल्ड सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट। एंड थर्ड वन इज लोकल यूनिट, दिस इज कॉल्ड लोकल गवर्नमेंट। सो आवर पावर इज शेयर्ड इन दिस मैनर, इंडिया इज अ फेडरल स्टेट, ठीक है। हमारी कंट्री में पावर शेयरिंग को दोनों में हॉरिजेंटल एंड डिस्ट्रीब्यूशन बोथ वी एक्सपीरियंस, ठीक है। तो ये जो हमारा सेंट्रल गवर्नमेंट हमारा जो है फॉर इंटायर कंट्री, है कि नहीं, स्टेट गवर्नमेंट फॉर ऑल आवर 29 स्टेट्स, है कि नहीं, और ये लोकल गवर्नमेंट एट विलेज लेवल, मतलब जो हमारा सिटी होता है, ठीक है, ये हमारी लोकल गवर्नमेंट्स आर डिवाइडेड इनटू हाउ मेनी पार्ट्स, टू पार्ट्स। एक रूरल एरिया में जो होता है वो ग्राम पंचायत, ठीक है, और अर्बन एरिया में म्युनिसिपैलिटी, ठीक है, और जो मेट्रोज होते हैं उसमें क्या होता है, म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, क्लियर। तो हमारा जो है लोकल गवर्नमेंट में हमारी पावर्स इस तरह से निकाली, क्लियर। तो जो हमारा ग्राम पंचायत है इसके हेड कौन होते हैं, प्रधान, सरपंच, ठीक है, हर विलेज में होता है इलेक्शन होता है। उसके बाद म्युनिसिपैलिटी हमारे जो सिटी में है, नगर पालिका, ठीक है, राइट, इसमें पहले वार्ड मेंबर्स चुने जाते हैं, ठीक है, और एक म्युनिसिपैलिटी का हेड चुना जाता है, राइट, इस प्रेसिडेंट और चेयरमैन भी इसको कहते हैं, राइट। और म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इज कम्बिनेशन ऑफ वेरियस म्युनिसिपैलिटी, जैसे आप मेट्रोज में जाते हैं दिल्ली, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई, ठीक है, लखनऊ, गोरखपुर, कानपुर, यहाँ पे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन, ठीक है, और उसमें बहुत सारे उसको म्युनिसिपैलिटी में डिवाइड किया गया है स्टेट सिटी को, ठीक है, और उसमें जो है उस म्युनिसिपैलिटी में वार्ड मेंबर्स हैं, ठीक है, और हर म्युनिसिपैलिटी का एक चेयरमैन है, और उन सारे चेयरमैन में से एक मेयर चुना जाता है, ठीक है, उनका
का हेड कौन होता है? ही इज अ मेयर, राइट। तो हमारा क्या हुआ, पावर अब देखिए कहाँ तक पहुँचा, एकदम ग्रास रूट लेवल तक पहुँच गया गवर्नमेंट का पावर, है कि नहीं। सबसे पहले सेंट्रल गवर्नमेंट, अभी आपके यहाँ पे अकबरपुर में कोई केस हो जाता है तो मोदी को पता ही नहीं चल पाएगा तब तक सारा मैटर सॉल्व हो जाता है कि नहीं। तो इसीलिए पावर को शेयर करना पड़ा, है कि नहीं। फिर उसके बाद स्टेट लेवल में चीफ मिनिस्टर को नहीं पता चल पाता है ना, इसीलिए लोकल गवर्नमेंट बनाई, हमारे प्रधान ग्राम पंचायत म्यूनसिपैलिटी एम डी तुरंत प्रधान को पता चलेगा, तुरंत फ़ोन करेगा चौकी इंचार्ज, है कि नहीं। कोई प्रॉब्लम हुई फटाफट वहाँ पे प्रशासन आएगा, तुरंत उसका ग्रह केस हैंडल हो जाएगा, है ना। और इसी तरीके से आपका जो है म्यूनसिपैलिटी का केस है, आपकी सिटी में कोई भी जैसे गार्बेज प्रॉब्लम है, डिस्पोजल की है कि नहीं, लिक्विड वेस्ट कहीं कलेक्ट हो रहा है, स्ट्रीट लाइट की समस्या है, रोड्स की प्रॉब्लम है, तो तुरंत हमारी म्यूनसिपैलिटी तुरंत उसको अटेंड करती है कि नहीं। तो ये क्यों करती है, क्योंकि उसको गवर्नमेंट ने पावर दिया है कि नहीं, तभी तो कर रहे हैं। नहीं तो आपके घर का कूड़ा आके कोई उठा ले जा रहा, कोई भी कह रहा है ये कूड़ा क्यों ले जा रहा है, डांट सकते हैं ना, है कि नहीं। तो सीधे कह सकता है कि नगर पालिका के मेंबर है, हम लोग को अथॉरिटी मिली है ले जाने की, है कि नहीं। तो हम लोग मना नहीं कर सकते, है कि नहीं। आपके यहाँ का स्ट्रीट लाइट या रोड वगैरह सही कर रहा, ड्रेनेज सिस्टम अगर सफाई हो रही है कि नहीं, तो भाई उनको पावर मिली है ये काम करने के लिए, अभी कर रहे हैं, है ना। इसी तरह से हमारे हर आदमी को पावर्स मिले हुए हैं, ओके। सो दिस इज द वे, एंड टुमारो वी विल डिस्कस